एक दिन एक लोमड़ी रोती हुई कलंदर के पास आई और बोली, हे कलंदर, जंगल के सारे जानवर मुझ पर भरोसा नहीं करते। वे मुझे कमजोर और धोखेबाज कहते हैं। मैं इज्जत के साथ जीना चाहती हूँ। कलंदर को उस पर दया आई। उन्होंने प्रार्थना की, हे अल्लाह, इसे ऐसा रूप दे दे जिससे सब इसकी इज्जत करें। लोमड़ी एक शेरनी में बदल गई। कुछ दिनों बाद वही शेरनी वापस आई और बोली, अब तो इंसान मेरे पीछे पड़ गए हैं। वे मुझे कैद करना चाहते हैं। कलंदर ने फिर दुआ की और उसे एक इंसान में बदल दिया। लेकिन अब वह सोचने लगी, अगर किसी को पता चल गया कि मैं कभी एक लोमड़ी थी, मेरी इज्जत मिट्टी में मिल जाएगी। बेहतर होगा कि मैं कलंदर को ही खत्म कर दूं। तो इसी इरादे से कलंदर के पास पहुंची। कलंदर ने उसकी तरफ देखा और कहा, तू चाहे जितने भी रूप बदल ले, तेरी फितरत तो लोमड़ी की ही रहेगी। वह फिर से एक लोमड़ी में बदल गया।